जोहार दोस्तों। और अभी हमारे पास पल्सर बाइक आया है जो 150 सीसी का बाइक है। देख लीजिए, ये देखिए 150 सीसी लिखा हुआ है और ये 18 मॉडल गाड़ी है। और अभी इसमें स्टार्ट नहीं हो रहा है, लाइट वगैरह सब जल रहा है देखिए, मगर स्टार्ट नहीं हो रहा। बैटरी को बैठा दिया और हम अभी ये गाड़ी को खींच के लाए हैं और अभी देखिए इसका लाइट वगैरह सब जलता है मगर करंट पलक में नहीं आता है। और अभी हम दिखाते हैं कि करंट आता है कि नहीं। और देखिए अभी हम करंट चेक कर रहे हैं और देखिए करंट नहीं आ रहा है देखिए। और अभी मैं बताने वाला हूँ कि सबसे पहले हम आर्मेचर कॉइल का हमारे पास मल्टीमीटर भी है और फिर देखिए छोटा सा तार भी ले लिए। हम दो प्रकार से बताएंगे करंट कैसे चेक किया जाता है, अगर मल्टीमीटर नहीं है तो तार से कैसे चेक किया जाता है, और अभी हम बताएंगे। और देखिए अभी हम बताएंगे कि किस प्रकार से चेक किया जाता है। तो ये दोनों जो तार है देख पा रहे होंगे तो अच्छा से देख लीजिए। और ये दोनों तार में हम अभी चेक करेंगे कि करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और इस प्रकार से हम तार लगा लिए हैं। किक मारता हाँ, देख सकते हैं कि करंट आ रहा है कि नहीं। मार मार देख रहे हैं अब यहाँ पर करंट आ रहा है। तो दूसरी जगह देखते हैं क्या हुआ है। और अभी हम देख रहे हैं कि CDI में रेगुलेटर में करंट आ रहा है कि नहीं। और देखिए अभी रेगुलेटर में तार लगा लिए हैं और अभी दिखाते हैं। मतलब देखिए देख पा रहे हैं कि नहीं पता नहीं, मानना ही। देखिए करंट आ रहा है, चिंगारी फेंक रहा है और यहाँ भी करंट आ रहा है। और CDI को देखते हैं, CDI में करंट आ रहा है कि नहीं। और अभी देखते हैं CDI में करंट आता है कि नहीं। और यहाँ पर देखिए करंट तो पूरा आ रहा है CDI में। और एक ये भी सही है। अभी तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, अभी तक तो करंट नहीं आया है। मानिए देखिए अभी तक करंट नहीं आया है। और इस बाइक में लाइट वगैरह सब आ रहा है मगर करंट नहीं आ रहा है, मालूम नहीं क्या प्रॉब्लम हो गया है। और अभी चेक करके हम बताएंगे हर एक जगह। देखिए रेगुलेटर से करंट आ रहा है और फिर CDI में भी करंट आ रहा है। तो देखते हैं अब तीन कोई भी ख़राब होगा तो एक स्विच का प्रॉब्लम होगा, ये स्विच का, नहीं तो फिर CDI का, नहीं तो फिर ये है रेगुलेटर का प्रॉब्लम होगा। और अभी CDI है ये देखिए। और अभी फिर चेक करते हैं। मारो तो देखिए करंट आता है। अब देखिए करंट आ गया और वो गाड़ी भी स्टार्ट हो गया। और तो देख लिया अभी ये पल्सर 2018 मॉडल बाइक है, 150 सीसी बाइक है। और ये CDI इसका ख़राब था और इस कारण से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था।